وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات والنور إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تمام قسم کی تعریفات کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جس نے ہم تمام لوگوں کو اس دنیا کے اندر پیدا کیا لاکھوں درود و سلام ہو اللہ کے تمام برگزیدہ بندوں پر خصوصاً میرا اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی کوششوں سے اسلام ہم تک پہنچا اور آج ہم اسلام کے سائے تلے اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں محترم بھائی خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے سورہ احزاب کی آیت نمبر 43 تلاوت کی گئی اللہ تبارک و تعالی اس آیت کے اندر فرماتا ہے هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور کہ یہی وہی وہ ذات ہے جو تم پر رحمت کا نزول فرماتا ہے وملائكته اور اس کے فرشتے تمہارے حق میں دعائے رحمت کرتے ہیں لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ تاکہ وہ تمہیں تاریکیوں سے نکال کر روشنی کی طرف لائے وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا اور وہ اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں پر اہل ایمان پر بڑا ہی مہربان ہے محترم بھائیوں دعا انسانی زندگی کے اندر اس کی بڑی اہمیت ہے ہم جتنی بھی عبادتیں کرتے ہیں ہماری ساری عبادتوں کا اصل مقصد دعا ہی ہے اسی لئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے تعلق سے بتایا الدعا هو مخ العبادہ کہ دعا تمام عبادتوں کا مقصد ہے ہم جو پنج وقت نماز ادا کرتے ہیں ہماری ساری کی ساری نماز دعاؤں پر مشتمل ہے شروع سے لے کر کے نماز کے اختتام تک یعنی ہم جو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہتے ہیں یہ بھی یہاں تک پوری نماز دعاؤں پر ہی مشتمل ہے کہنا یہ ہے
कि इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने मसाइल के हल के लिए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती है। ज़िंदगी के अंदर जो भी परेशानियाँ आती हैं उन परेशानियों से नजात के लिए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हैं। हम अपनी ज़ात के लिए दूसरों के लिए दुआ करते हैं, लेकिन इस दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला की कुछ ऐसे मखलूक़ात भी हैं जो हम लोगों के लिए दुआ करते हैं। हम अपनी ज़ात के लिए दुआ तो करते ही हैं, लेकिन अल्लाह के इस रूए ज़मीन पर कुछ ऐसे मखलूक़ात हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के बंदों के हक़ में खुसूसी दुआ करते हैं। जैसा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक शख्स एक इंसान तलब इल्म की राह पर निकलता है तो उसके हक में उसके लिए मछलियां पानी के अंदर, चींटियां बिल के अंदर और रुए ज़मीन की एक एक चीज़ उनके लिए दुआ करती हैं। अल्लाह के उन्हीं मखलूक़ात में से एक मखलूक अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरिश्ते हैं। और आज मेरे खुतबे का मौजू यही है कि अल्लाह के वो कौन खुश नसीब, अल्लाह के वो कौन बासआदत बंदे हैं जो फरिश्ते के दुआओं का मुस्तहिक होते हैं, या वो कौन लोग हैं जिनके हक में अल्लाह के फरिश्ते दुआ करते हैं। कुरान और हदीस के अंदर बहुत सारी चीज़ें बयान की गई हैं। मैं आपके सामने मुख्तसर तौर पर कुछ आमाल या कुछ चीज़ें जिनकी वजह से फरिश्ते हमारे हक में दुआएं मगफरत करते हैं बताने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले हम ये जान लें कि फरिश्ता ये क्या है, किसे कहते हैं फरिश्ता और इनकी क्या सिफात हैं। तो इस्लाम की जो ईमान की जो बुनियादी 6 अरकान हैं उनमें से एक रुकन है फरिश्तों पर ईमान लाना। फरिश्तों पर ईमान लाने का मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर फरिश्तों के जो भी सिफात ज़िक्र किए हैं, या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस के अंदर फरिश्तों के जो भी सिफात बयान किए हैं, उन तमाम सिफात को वैसे ही मान लेना और उस पर ईमान लाना, यही ईमान कहलाता है। फरिश्तों पर ईमान लाने का यही मतलब है। मोहतरम भाइयों, फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला की एक नूरानी मखलूक है। जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने जिनों को आग से पैदा किया, हम लोगों को मिट्टी से पैदा किया, अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को नूर से पैदा किया है, रोशनी से पैदा किया है। जैसा कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खुलिकतिल मलाइकतु मिन नूर, के फरिश्तों को अल्लाह तबारक व तआला ने नूर से यानी रोशनी से पैदा किया है। व खुलिकल जन्न मिन मारिजिन मिन नार, और जिन्नात ये दहकती हुई आग से पैदा की गई है। और अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया। मोहतरम भाइयों, फरिश्ते की एक सिफत जो सबसे अहम सिफत है वो ये कि फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला की कभी नाफरमानी नहीं करते। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें जो हुक्म देता है उससे ना तो एक मिनट वो आगे जाते हैं ना एक सेकंड वो पीछे आते हैं। जो वक्त मुकर्रर होता है उस वक्त पर वो काम फौरन हो जाता है। इसीलिए मौत के सिलसिले में कहा गया कि जिस इंसान की मौत जिस वक्त मुकर्रर कर दी जाती है, जिस वक्त उसके रूह कब्ज़ करने का वक्त मुकर्रर कर दिया जाता है, फरिश्ते ला यस्ताखिरून वला यस्तक़दिमून, ना तो एक सेकंड आगे जाते हैं ना एक सेकंड पीछे आते हैं। जैसे ही वक्त होता है फरिश्ते उनकी ज़िंदगी का स्विच
ऑफ कर देते हैं, एक मिनट में आगे पीछे नहीं होता है। इसीलिए कुरान के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों की सिफात बताते हुए कहा ला यासूनल्लाहा व यफअलूना मा युमरून, कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की हुकुम की नाफरमानी नहीं करते हैं और वो वही करते हैं जो अल्लाह तबारक व तआला उन्हें हुक्म देता है। अल्लाह तबारक व तआला जो काम करने के लिए कहते हैं वो काम वो फरिश्ते अंजाम दे देते हैं, कभी भी वो उससे ना तो एक मिनट एक सेकेंड आगे ना तो एक सेकेंड पीछे हटते हैं। इसीलिए यही फरिश्ते हमारे हक में दुआए मगफिरत करते हैं, हमारे लिए दुआ करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की ये नूरानी मखलूक, अल्लाह तबारक व तआला की ये फरिश्ते हमारे हक में दुआ करते हैं। और आपको मालूम है फरिश्तों की दुआ को अल्लाह तबारक व तआला रद्द नहीं करता है, फरिश्तों की दुआ को अल्लाह तबारक व तआला कभी रिजेक्ट नहीं करता है, बल्कि फरिश्ते जो भी दुआ करते हैं अल्लाह तबारक व तआला उनकी दुआ को फौरन कबूल कर लेता है। इसीलिए कुरान के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों के ताल्लुक से बताया कि हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु, कि अल्लाह तबारक व तआला तो तुम पर अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाता ही है, लेकिन उसके साथ साथ अल्लाह के फरिश्ते भी तुम्हारे हक में दुआए रहमत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला से तुम्हारे लिए रहमत की नुज़ूल के लिए दुआ मांगते हैं, तुम्हारी ज़िंदगी के अंदर बरकत की और खैर व बरकत की दुआ अल्लाह के फरिश्ते तुम्हारे लिए करते हैं। लियुख्रिजकुम मिनज़ुलुमाति इलन नूर, ताकि वो तुम्हें अंधेरे से निकालकर, शिर्क और बुत परस्ती की दलदल से निकालकर तुम्हें रोशनी यानी अकीदे तौहीद की तरफ घसीट कर लाए। वकान बिलमुमिनीन रहीमा, और अल्लाह तबारक व तआला अहले ईमान पर बड़ा ही रहम करने वाला है। दूसरी जगह फरिश्तों की दुआ के ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم, कि वो फरिश्ते जो अल्लाह तबारक व तआला के अर्श को उठाए हुए हैं और वो अपने रब की हमदो सना करते रहते हैं, अपने रब पर वो ईमान रखते हैं, यस्तग़फिरून للذين آمنوا, वो फरिश्ते अहले ईमान के हक में दुआए मगफरत करती हैं, अल्लाह तबारक व तआला से अब अल्लाह तबारक व तआला के बंदों के हक में बख्शिश की दुआ मांगते हैं। रब्बना वज़अत कुल्ल शैइन रहमतन व इल्मा, ऐ अल्लाह तेरी रहमत और तेरा इल्म हर चीज़ को घेरे हुए हैं। फ़ग़फिर लिल्लज़ीन ताबू वत्तबअू सबीलक, ऐ अल्लाह तू अपने उन बंदों की मगफ़िरत फरमा, उनकी गुनाहों को दरगुज़र फरमा जिसने तौबा किया। वत्तबअू सबीलक, और जो तेरे रास्ते पर चल पड़े। वक़िहिम अज़ाबल जहीम, और ऐ अल्लाह तू अपने उस बंदे को नारे जहन्नम से बचा ले, जहन्नम के अज़ाब से उन्हें बचा ले। ये फरिश्ते हमारे हक में दुआ करते हैं। क्या क्या दुआ करते हैं देखिए, हमारे लिए गुनाह हम करते हैं, अल्लाह की नाफरमानी हम करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की हमेशा उनके अहकामात की पामाली हम लोग करते हैं, लेकिन हमारे लिए दुआए मगफिरत अल्लाह तबारक व तआला की ये नूरानी मखलूक अल्लाह के फरिश्ते करते हैं। क्या क्या दुआ, फ़ग़फिर लिल्लज़ीना ताबू, ऐ अल्लाह जो बंदे गुनाह करने के बाद तुझसे अपने गुनाह की मगफिरत तलब करते हैं, अपने गुनाह पर शर्मिंदा होकर के तुझसे ये कहते हैं कि ऐ अल्लाह मैंने तेरी नाफरमानी की, मैंने तेरे काम की पामाली की, आज मैंने नमाज छोड़ दी, आज मैंने फुला गुनाह किया, ऐ अल्लाह मैं अपने उस गुनाह से तौबा करता हूँ, तो फरिश्ते कहते हैं फ़ग़फिर, ऐ अल्लाह तो अपने उस बंदे के गुनाह को माफ़ फरमा ले, उनके गुनाहों को बख्श दे। वत्तबअू सबीलक, और उन लोगों के गुनाहों को भी मगफिरत फरमा जिसने तेरे राह की पैरवी की, जिसने सीधे रास्ते पर चला। वाकिहिम अज़ाबल जहीम, और क़यामत के दिन ऐ अल्लाह तो अपने बंदों को नारे जहन्नम से बचा ले। तो कहना यह है कि ये फरिश्ते हमारे हक में दुआए मगफ़रत फरमाते हैं। तो कौन वो लोग हैं जो इन फरिश्तों की दुआओं का मुस्तहिक होते हैं, या कौन लोग हैं जिनके हक में अल्लाह के फरिश्ते दुआ करते हैं? तो मोहतरम हज़रात, तकरीबन 15 ऐसे आमाल हैं जिनकी वजह से अल्लाह के फरिश्ते हमारे लिए दुआ करते हैं, या जिन आमाल के इख्तियार करने से हम फरिश्तों की दुआओं का मुस्तहिक ठहरते हैं। मैं उनमें से आपके सामने सिर्फ 7 चीज़ों का ज़िक्र करता हूँ जो बड़ा ही अहम है, और इंशाअल्लाह
अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह मुझे भी और तमाम लोगों को उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सबसे पहली चीज़ जिसकी वजह से फरिश्ते हमारे हक में हैं वो है कि रात के वक्त जब हम सोने जाते हैं तो वज़ू करके अपने बिस्तर पर लेटने के लिए जाएं। वज़ू की हालत में अपने बिस्तर पर सोने के लिए जो लोग जाते हैं ये अल्लाह के वो खुशनसीब बंदे हैं जिनके लिए अल्लाह के फरिश्ते दुआएं मगफरत करते हैं, अल्लाह के फरिश्ते उनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। आज हमारा मसाला ये हो गया है कि हम सोने के लिए जाते हैं तो जो भी आमाल हमें सोने के वक्त के लिए बताए गए हैं, जो भी आदाब सोने का हमें बताए गए हैं, वो सारे आदाब हमारी ज़िंदगी से रुखसत हो चुके हैं, उन सारी चीज़ों को हम भूल चुके हैं। हमें सिर्फ एक ही चीज़ याद है और वो हमारे साथ हमेशा रहता है, यहाँ तक कि जब तक हम उसका इस्तेमाल नहीं करते हैं बिस्तर पर हमें नींद तक नहीं आती है, वो है हमारा मोबाइल। हम इसको कभी नहीं छोड़ते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो तालीम दी कि बिस्तर पर जाने से पहले, सोने से पहले वज़ू कर लो, जिस तरह के तुम वज़ू करते हो तो अल्लाह के फरिश्ते के तुम दुआ का मुस्तहिक बन जाओगे, वो अमल हम नहीं करते हैं। क्या होता है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के बारे में फरमाया जो सोने से पहले वज़ू करके अपने बिस्तर पर जाते हैं, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मन बत ताहिरन बत मत फी शियारिहि मलकन, कि जो इंसान वज़ू की हालत में रात गुजारता है यानी सोने से पहले वज़ू करता है, वो अपने बिस्तर पर लेटता है तो क्या होता है, अल्लाह एक फरिश्ते को उसके लिए मुअक्किल कर देता है, उसके बाजू में एक फरिश्ते को उनकी हिफाजत के लिए रख देता है। बादशाह शीशे आ रही मलकुल, उसके बाजू में एक फरिश्ता रात गुजारता है। क्या होता है, फलम यस्तैकस इल्ला कालल मलक, जब कभी वो बंदा जो वजू की हालत में अपने बिस्तर पर लेटा है, फरिश्ते जब कभी वो बंदा रात में आँख खोलता है तो अल्लाह तबारक व तआला के वो फरिश्ते क्या दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मग़फिर लिअब्दिका फुलान, कि अल्लाह तेरे इस बंदे के गुनाह की मगफरत फरमा। क्यों मगफरत फरमा, फइन्नहु बाता ताहिरन, क्योंकि इसने वज़ू की हालत में रात गुजारी है, वज़ू की हालत में इसने रात गुजारी है, ये सोने से पहले बावज़ू होकर के अपने बिस्तर पर आया है, अल्लाह ते इनके गुनाहों की मगफरत फरमा। जो लोग वज़ू की हालत में अपने बिस्तर पर लेटते हैं ये फरिश्ते के दुआ का मुस्तहिक होते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों के बारे में खुशखबरी सुनाई, आपने ऐसे लोगों के बारे में कहा जो वज़ू की हालत में अपने बिस्तर पर लेटने के लिए आते हैं, और आपने कहा कि इज़ा अतैत इला फिराशिक फतवज़्ज़ा वज़ूअका लिस्सला, कि जब तुम अपने बिस्तर पर आने का इरादा करो, जब तुम सोने के इरादा करो तो क्या करो, फतवज़्ज़ा लिस्सला, कि उसी तरह वज़ू करो जिस तरह के तुम वज़ू नमाज के लिए करते हो, जिस तरह हम हर नमाज के लिए वज़ू करते हैं, जिस तरह हर नमाज के लिए वज़ू शर्त है, अल्लाह के नबी ने फरमाया उसी तरह तुम वज़ू करो अपने बिस्तर पर आने से पहले। उसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया सुम्मस्तजि अला शिक्किल अयमन, फिर जब लेटो तो उसके आदाब बताते हुए अल्लाह के नबी ने कहा कि अपने दाएं तरफ लेटो, अपने दाएं तरफ लेटो। आज हम में से कितने लोगों को सोने का भी अदब मालूम नहीं है कि सोते वक्त किस तरह पलट करके सोना चाहिए, किस हालत में सोना चाहिए, कैसे सोना चाहिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया वज़ू करके अपने बिस्तर पर आओ, उसके बाद जब अपना सर तकिए के ऊपर रखो तो दाएं तरफ पलट करके सो। क्या होगा, अल्लाह के नबी ने फरमाया थुम्मा कुल, फिर तुम ये दुआ पढ़ो अल्लाहुम्मा अस्लमतु वजही इलैका वफव्वज़्तु अम्री इलैका, कि ऐ अल्लाह तेरे से सवाब की उम्मीद रखते हुए, तेरे आज़ाब से डरते हुए, ऐ अल्लाह मैं अपने चेहरे को तेरे हवाले करता हूँ, मैं अपने सारे अपने मामलात को तेरे सुपुर्द करता हूँ, ला मलजा वला मंजा मिनका इल्ला इलैक, ऐ अल्लाह तेरे अलावा ना तो कहीं नजात है और तेरे अलावा ना तो कहीं पनाह है, ऐ अल्लाह मैं तेरी नजात में और तेरी पनाह में अपने आप को लाता हूँ, अल्लाहुम्मा आमन्तु बिकिताबिल्लज़ी अंज़ल्त, ऐ अल्लाह मैं तेरी उस किताब यानी कुरान मजीद पर ईमान लाता हूँ जिसको तूने नाजिल किया, व नबीयकल्लज़ी अरसल, और उस नबी के ऊपर ईमान लाता हूँ जिस नबी को तूने हक के साथ इस दुनिया के अंदर मबऊस फरमाया।
जब अल्लाह के नबी ने कहा कि जब तुम वजू करने के बाद अपने दाएं तरफ पलट करके ये दुआ पढ़ोगे और अगर तुम उसी रात तुम्हारा इंतकाल हो जाता है, खुदा ना खासा तुम्हारी रूह कब्ज हो जाती है, तुम्हें मालूम नहीं कि आज की रात ही मेरी मौत लिखी हुई है या क्या, अगर खुदा ना खासा वजू की हालत में ये दुआ पढ़ करके तुम सोते हो और तुम्हारी रूह कब्ज हो जाती है, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम्हारी मौत ईमान पर होगी, तुम ईमान की हालत में मरोगे और फरिश्ते तुम्हारे हक में दुआ करेगा, अल्लाहुम्मग़फिर हो अल्लाहुम्मरहम हो, ऐ अल्लाह तू इनकी मग़फिरत फरमा, ऐ अल्लाह उनके ऊपर तू रहम फरमा। कितनी बड़ी बात है अगर हम एक थोड़ा वजू करके, वजू करने में कितना टाइम लगता है, सुस्ती की वजह से, काहली की वजह से हम इन तमाम चीज़ों को छोड़ देते हैं, अगर हम वजू कर लेते हैं फरिश्ते की दुआ का मुस्तहिक होते हैं, फरिश्ते हमारे हक में मग़फिरत की दुआ करते हैं, और अगर हम उस रात हमारा इंतकाल हो जाता है तो हम ईमान पर मरेंगे, हमारी मौत ईमान पर होगी। दूसरा शख्स जिसके हक में फरिश्ते दुआ करते हैं या जो फरिश्तों की दुआओं का मुस्तहिक होते हैं अल्लाह के, वो शख्स हैं जो नमाज का इंतज़ार करते हैं, नमाज के इंतज़ार में बैठे रहते हैं, ऐसे शख्स के हक में भी अल्लाह के फरिश्ते दुआएं मगफरत करते हैं, उनके लिए रहमत की दुआ, बरकत की दुआ करते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक बंदा इज़ा तवज़्ज़अ फ़अहसना अल-वुज़ू, कि जब एक बंदा नमाज के लिए अच्छी तरह वजू करता है, अच्छी तरह वजू करने का मतलब यह होता है कि वजू के जो आदाब बताए गए हैं, जिस जिस आज़ा को जितनी मरतबा धोने के लिए कहा गया है, जहाँ तक जिस जिस आज़ा को धोने के लिए कहा गया है, इस तरह तरीक़े नबवी पर अगर हम वजू करते हैं तो इसे अच्छी तरह वजू करना कहा जाता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इज़ा तवज़्ज़अ फ़अहसन अल-वुज़ू, कि जब कोई इंसान अच्छी तरह नमाज के लिए वजू करता है और वो नमाज के लिए मस्जिद का रुख करता है और उसके दिल के अंदर नमाज के अलावा किसी और चीज़ का इरादा नहीं होता है और वो मस्जिद के अंदर जब दाखिल होता है, इज़ा दखल अल-मस्जिद, जब वो मस्जिद के अंदर दाखिल होता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मस्जिद आने तक वो जितने कदम चला है अल्लाह तबारक व तआला उसके एक एक कदम पर उसके दराजात को बुलंद करता है, उसके एक एक कदम पर उसके गुनाहों की मगफरत फरमाता है, और जब वो अपनी जगह पर मस्जिद के अंदर बैठा हुआ रहता है नमाज पढ़ने के बाद तो अल्लाह के नबी ने फरमाया मा कानत सलातु हि तहबसुहु वल मलाइकतु युसल्लून अला अहद मादाम फिल मजलिस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब एक इंसान मस्जिद के अंदर आता है नमाज पढ़ने के लिए और वो मस्जिद के अंदर अपनी जगह नमाज के बाद वहीं पर बैठा हुआ रहता है तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उनके हक में फरिश्ते दुआ करते हुए कहते हैं अल्लाहुम्मरहमहु अल्लाहुम्मग़फिर लहू, कि ऐ अल्लाह तो अपने इस बंदे के ऊपर रहमत का नुज़ूल फरमा, ऐ अल्लाह तो अपने इस बंदे के गुनाहों की मग़फ़िरत फरमा, और ऐ अल्लाह ये तुझसे अगर तौबा करता है ऐ अल्लाह इनकी तौबा को तू कबूल फरमा। एक बात और कि जब हम मस्जिद के अंदर आते हैं वजू करके और मस्जिद के अंदर नमाज के इंतज़ार, नमाज के लिए बैठे रहते हैं तो कहते हैं कि जब तक इंसान मस्जिद में नमाज के इंतज़ार में बैठा हुआ रहता है वो नमाज के अंदर होता है, क्या नमाज के लिए बैठा रहता है तो वो नमाज के अंदर होता है, इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स नमाज के लिए आता है और उसे सिर्फ नमाज ही रोकी रखी रहती है मस्जिद के अंदर तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वल मलाइकतु युसल्लून अला अहदिकुम मा दाम फी मजलिसिही अल्लज़ी युसल्ली फीही, कि जब तक वो अपने उस जगह पर जिस जगह पर उसने नमाज पढ़ी है वहाँ बैठा रहता है फरिश्ते उनके लिए दुआ करते हैं। तीसरा शख्स जिसके हक में अल्लाह के फरिश्ते दुआ करते हैं वो है वो शख्स जो नमाज के लिए पहली सफ की पाबंदी करते हैं, नमाज पहली सफ में अदा करते हैं। आज इसका हमारे पास तो क्या इसके ताल्लुक से कहा जाए और कितना बोला जाए बहुत कम है, पहली सफ की पाबंदी तो बहुत मुश्किल हो गया है, और अगर मस्जिद के अंदर आते भी हैं तो पहली सफ को मुकम्मल करना नहीं चाहते हैं, दूसरी सफ के अंदर या कहीं दूसरी जगह अलग से किनारे में खड़ा होना चाहते हैं। मोहतरम भाई पहली सफ, इसके बारे में मैं रात भी बताया था कि पहली सफ की क्या अहमियत है
और इसकी क्या फजीलत है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लौ यअलमुन नास मा फिस्सफिल अव्वल, कि अगर लोगों को ये पता चल जाए कि पहली सफ के अंदर अल्लाह ने क्या फजीलत रखी है, पहली सफ का क्या अजर व सवाब है, पहली सफ में नमाज पढ़ने से इंसान को क्या मिलता है, अगर इंसान इसको जान लेगा तो क्या होगा, इंसान पहली सफ में खड़े होने के लिए एक दूसरे से लड़ पड़ेंगे, जगह नहीं मिलेगी। इंसान सोचेगा मैं पहले खड़ा जाऊं पहले सफ में, ये मेरी जगह है, ये मेरी जगह है, इस तरह आपस में वो लड़ लेंगे और लड़ पड़ेंगे। अगर उस लड़ाई को सुलझाने के लिए, उस लड़ाई को ठीक करने के लिए अगर ये काम करना पड़े कि चिट्ठी डाला जाए, चिट्ठी के अंदर नाम लिख करके डाला जाए, जिसका नाम आए वो पहली सफ के अंदर जाएगा, तो इंसान उसके लिए भी तैयार हो जाएगा। इतनी बड़ी फजीलत है पहली सफ की, लेकिन हम इसको हासिल करना नहीं चाहते हैं, हम दूसरों को आगे बढ़ाना चाहते हैं, हम नहीं आगे बढ़ना चाहते हैं। दीन के मामले में हमारा ये मसाला है, और अगर यही दुनिया का मामला होता तो हम अपने आप को सबसे पहले आगे रखते, दूसरों को पीछे ढकेल देते, लेकिन दीन के मामले में हमारा मसाला ये है कि हम दूसरों को आगे बढ़ा देते हैं, खुद को पीछे रख लेते हैं। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि पहली सफ के अंदर जो आदमी नमाज पढ़ता है, पहली सफ की पाबंदी करता है, अल्लाह के फरिश्ते उनके हक में दुआ करते हैं। क्या दुआ करते हैं? अल्लाह तबारक व तआला का फरिश्ते कहते हैं कि इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला सफिल अव्वल। प्यारे नबी फरमाते हैं कि जो लोग पहली सफ में नमाज अदा करते हैं, अल्लाह के फरिश्ते उनके हक में दुआ करते हैं। जब कभी भी फरिश्ते के साथ अगर सल्ला का लफ्ज आता है, स्वाद के साथ सल्ला युसल्ली, फरिश्ते के साथ अगर ये आता है, तो उसका मतलब ये होता है कि फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला से बरकत की दुआ करते हैं, फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला से रहमत की दुआ करते हैं बंदों के हक में। इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला सफिल अव्वल, कि जो लोग पहले सफ में नमाज अदा करते हैं, अल्लाह के फरिश्ते उनके हक में दुआए रहमत करते हैं, उनके हक में बरकत की दुआ करते हैं। इसीलिए हमें पहली सफ की पाबंदी करनी चाहिए। और आपको मालूम होना चाहिए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए उस वक्त तक नहीं पलटते थे जब तक आप सफों को अच्छी तरह से दुरुस्त नहीं कर लिया करते थे, जब तक आप सफों के अंदर एक एक आदमी को नहीं देख लिया करते थे कि कौन कैसा खड़ा हुआ है, कौन कहां खड़ा हुआ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफों को पूरी तरह से दुरुस्त कर लेते थे, उसके बाद ही आप नमाज शुरू करते थे। इसीलिए सहाबा कहते हैं, एक मर्तबा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास आए और हमसे कहा अला तसुफून कमा तसुफुल मलाइकातु इंद रब्बिहिम, कि ऐ लोग, ऐ मेरे सहाबियों, क्या तुम उसी तरह अपनी सफों को नहीं बनाओगे जिस तरह फरिश्ते अपना सफ अपने रब के पास बनाते हैं। सहाबा ने सवाल किया वकैफ तसुफुल मलाइकातु इंद रब्बिहिम, ऐ अल्लाह के नबी, फरिश्ते अपने रब के पास किस तरह सब बंदी करते हैं, वो सफों के अंदर कैसे खड़े होते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया हुम युतिमून अस्सफुल अव्वल, कि वो लोग सबसे पहले पहली सफ को मुकम्मल करते हैं, पहली सफ के अंदर एक जगह भी खाली नहीं छोड़ते हैं। अल्लाह के नबी फरमाए वयतरासून फिस्सफ, और वो जब सफ के अंदर खड़े होते हैं तो एक दूसरे से अलग अलग नहीं खड़े होते हैं, बल्कि एक दूसरे से लग लग करके खड़े होते हैं, यानी अपने पैर से पैर, कंधे से कंधे मिला करके खड़े होते हैं, यहाँ तक के बीच के अंदर एक जगह भी शैतान के दाखिले के लिए खाली नहीं होती है। तो पहली सफ की ये फजीलत है, हमें अगर फरिश्तों की दुआ का मुसईफ होना चाहते हैं तो पहली सफ का भी हमें पाबंदी करने होगा। इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे एक तो फ़ायदा होगा कि आप इकामत के साथ बाजमात नमाज पढ़ने की आदत पड़ेगी, आपकी नमाज कभी मिस नहीं होगी, और पहली सफ का जो सवाब है वो तो आपको मिलेगी। चौथा शख्स जिसके हक में अल्लाह के फरिश्ते दुआ करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनके हक में फरमाया कि फरिश्ते उनके लिए दुआ करते हैं, वो है वो लोग जो सफ़ों को जोड़ते हैं। क्या? सफ़ों को जोड़ते हैं। सफ़ों को जोड़ने का क्या मतलब है? सफ़ों को जोड़ने का मतलब ये है कि यहाँ भी देखा जाता है, नमाज जब हम सफ बंदी करते हैं नमाज के लिए, तो सफ के अंदर समझिए पूरी सफ भरी पड़ी है, पहली सफ एक जगह खाली है। इंसान क्या सोचता है वहाँ कौन जाएगा, चलो यहाँ खड़ जाते हैं, ये गलत है। अगर इंसान उस खाली जगह को जाकर के पुर करके उस सब को मुकम्मल कर देगा, तो इसी को कहा जाता है सब को जोड़ना, सब को काटना नहीं कहता।
जो इंसान खाली जगह को पुर कर देता है, ऐसे शख्स के बारे में भी अल्लाह के फरिश्ते दुआ करते हैं जो सफ़ों को जोड़ते हैं यानी सफ़ों को मुकम्मल करते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलल लदीना यसिलून सुफूफ व मन सद्द फरजतन रफअल्लाहु बिहा दरजतन। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला और उसके फरिश्ते उस शख्स के ऊपर रहमत का नुज़ूल फरमाता है और फरिश्ते रहमत की दुआ करते हैं जो यसिलून सुफूफ, जो सफ़ों को जोड़ते हैं, सफ़ों को जोड़ते हैं, मुकम्मल करते हैं। वमन सद्द फरजतन रफअहुल्लाहु बिहा दरजतन, और जो सफ़ों को पुर करते हैं एक खाली जगह को भी वो मुकम्मल करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी वजह से उनके दराजात को बुलंद फरमाता है। तो ये है पहली सफ को जोड़ने का मतलब। इसीलिए जब कभी हम मस्जिद के अंदर आते हैं, देखते हैं नमाज शुरू हो चुकी है, लास्ट में एक जगह खाली है पहली सफ के अंदर, तो सफ़ बनाने से पहले हम उस जगह को पुर करें। उस जगह को पुर करने से एक तो सफ़ मुकम्मल होगी और आपको सफ़ को जोड़ने का सवाब मिलेगा, अल्लाह तबारक व तआला आपके दराजात को बुलंद कर। पाँचवा शख्स, और ये सबसे अहम है और इसके अंदर हम में से बहुत सारे लोग गफलत बरतते हैं, क्या है पाँचवा? वो शख्स जो फजर और असर की नमाज की पाबंदी करते हैं। फजर और असर की नमाज, पंच वक्त नमाज फ़र्ज़ है लेकिन उसमें भी फजर और असर की नमाज की अलग अहमियत हासिल है। इसीलिए कुरान हदीस के अंदर आप देखेंगे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी जगहों पर फजर की नमाज की फजीलत आपने अलग से बताया, आपने असर की नमाज की फर्ज से बताया। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि फरिश्तों की दुआ का मुस्तहिक अल्लाह का वो बंदा भी होता है जो फजर और असर की नमाज की पाबंदी करते हैं। आज हमारी ज़िंदगी के अंदर नमाज का तो इतना बड़ा मसला हो गया है कि हम फजर और असर को छोड़िए एक वक्त की नमाज के लिए मस्जिद के अंदर आते नहीं हैं, एक वक्त की नमाज हम नहीं पढ़ते हैं। मस्जिद का रास्ता हमें सिर्फ रमज़ान के महीने के अंदर नज़र आ जाता है और वो एक महीना हम पाबंदी के साथ अदा करते हैं। जैसे रमज़ान रुख्सत होता है नमाज भी रुख्सत हो जाती है, नेक आमाल भी हमारी ज़िंदगी से रुख्सत हो जाता है। यहाँ कहा जा रहा है कि अल्लाह के फरिश्तों की दुआओं का अगर मुस्तहिक होना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि अल्लाह के फरिश्ते आपके हक में दुआए मगफरत करें, तो आप नमाज की पाबंदी करें और खुसूसन फजर और असर की नमाज की पाबंदी करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सल्लल फजर सुम्मा जलसा फी मुसल्ला, जो इंसान फजर की नमाज अदा की, नमाज पढ़ लिया, नमाज पढ़ने के बाद सुम्मा जलसा फी मुसल्ला सल्लत अलैहिल मलाइकतु, फिर नमाज के बाद अपनी उसी जगह पर बैठा रहा जिस जगह पर उसने नमाज अदा की है, तो क्या होता है? सल्लत अलैहिमुल मलाइका, फरिश्ते उनके लिए रहमत की दुआ करते हैं, खैर व बरकत की दुआ करते हैं, मगफिरत की उनके लिए दुआ करते हैं। ज़रा सोचिए हम में से कितने लोग नमाज पढ़ने के बाद एक पाँच मिनट भी अपनी जगह पर बैठे रहते हैं? कितने लोग हैं जो सलाम के बाद अपनी ही जगह पर बैठे नमाज के बाद के जो अस्कार हैं उसको पढ़ते हुए रहते हैं? नहीं, इक्का दुक्का आदमी समझिए, अगर एक मस्जिद के अंदर अगर 20 आदमी हैं तो उसमें आपको 10% ही मिलेगा जो नमाज के बाद अपनी ही जगह पर बैठकर नमाज के जो अस्कार होते हैं उसके बाद की वो पढ़ते हुए रहते हैं। वरना अक्सर लोग जैसे ही इंतज़ार में रहते हैं कि कब सलाम इमाम साहब फेरेंगे, जैसे ही सलाम दोनों तरफ होता है कि हम अपनी जगह से उठ करके मस्जिद के बाहर चले जाते हैं। कितनी बड़ी फजीलत है देखिए कि अगर ये सिर्फ फजर की नमाज के बारे में कहा जा रहा है, लेकिन हर नमाज के लिए अल्लाह के नबी ने एक दूसरी हदीस के अंदर फरमाया कि इंसान अगर नमाज के बाद अपनी ही जगह पर बैठे हुए जिक्र अजगार में मशगूल रहता है, यहाँ तक कि वो उसकी वजू ना टूट जाए जब तक वो मस्जिद के अंदर अपनी ही जगह पर बैठा रहता है, फरिश्ते उनके हक में दुआए मगफरत करते हैं। ये नॉर्मल हर नमाज के लिए है, फ़र्ज नमाज, जहर की नमाज हो, फजर की नमाज हो, असर की हो, मगरिब की हो, शब हर नमाज के बाद अगर आप सलाम के बाद अपनी जगह पर बैठे रहते हैं तो फरिश्ते हमारे हक में दुआ करते रहते हैं मगफिरत की। और खुसूसी तौर पर अल्लाह के नबी ने फजर और असर की नमाज के बारे में फरमाया कि जो इंसान फजर की नमाज पढ़ के अपनी ही जगह पर बैठा रहता है, अल्लाह के फरिश्ते उनके हक में दुआए मगफिरत फरमाते हैं। असर की नमाज के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फरिश्तों की दो टीम है,
फरिश्तों की दो टीम है, एक रात का फरिश्ता और एक दिन का फरिश्ता। रात के फरिश्ते यानी दिन का फरिश्ता समझिए फजर के वक्त आते हैं, वो असर तक मस्जिद के अंदर रहते हैं। उसके बाद रात के फरिश्ते असर के वक्त आते हैं तो दिन का जो फरिश्ता फजर में आया था वो चला जाता है। रात का फरिश्ता असर के वक्त आता है वो फजर तक रहता है, जब फजर के फरिश्ते आते हैं तो रात का फरिश्ता चला जाता है। तो ये फरिश्तों की दो टीम है जो नमाज के अंदर हमारी अटेंडेंस हमारी हाजिरी के लिए आते हैं। जब ये फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला के पास जाते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से पूछते हैं, जबकि अल्लाह को मालूम होता है कि बंदे क्या कर रहे थे, बंदे किस काम में मशगूल थे, वो क्या कुछ कर रहे थे, अल्लाह को सब कुछ मालूम होता है। लेकिन फिर भी अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से पूछते हैं कि बताओ जब दिन का फरिश्ता अल्लाह के पास जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला पूछता है कि बताओ मेरे बंदे को किस हालत में तुमने छोड़ के आया है। तो फरिश्ते हमारे बारे में कहते हैं, क्या कहते हैं, ऐ अल्लाह जब मैं मस्जिद के अंदर गया तो मैंने तेरे बंदे को नमाज पढ़ते हुए तेरी इबादत करते हुए देखा, और जब मैं वहाँ से आया तो उस वक्त भी मैंने उसको नमाज पढ़ते हुए देखा। इसीलिए नमाज के वक्त फरिश्ते आते हैं और नमाज के वक्त ही फरिश्ते जाते हैं, फजर के वक्त आते हैं असर के वक्त जाते हैं। तो गोया कि हम फजर के अंदर आएंगे तो हमारी अटेंडेंस है हमारी हाजिरी है, असर के अंदर आएंगे तो हमारी हाजिरी है। इसलिए फरिश्ते कहते हैं कि जब मैं मस्जिद के अंदर गया तो तेरे बंदे को नमाज पढ़ते हुए देखा, जब मैं मस्जिद से निकलकर तेरे पास आया तो मैंने तेरे बंदे को नमाज की हालत में ही देखा। अल्लाह तबारक व तआला से फरिश्ते कहते हैं फ़ग़फ़िर लहुम, ऐ अल्लाह तेरे उन बंदों को तो मग़फ़िरत फरमा दे, उनके गुनाहों को तो माफ़ फरमा दे। वो तुझसे मग़फ़िरत मांग रहे थे, अपने गुनाहों से तौबा कर रहे थे। अल्लाह तबारक व तआला हमारी दुआओं को मग़फ़िरत फरमाता है। इसीलिए नमाज की पाबंदी खुसूसन असर और फजर की नमाज की पाबंदी हमें खुसूसी तौर पर करनी चाहिए। और एक आखिरी चीज़, छठी चीज़ जिसकी वजह से अल्लाह के फरिश्ते हमारे हक़ में दुआ करते हैं वो है कि अपने किसी भाई के हक़ में उनके पीठ पीछे दुआ करना, अपने किसी भाई के हक़ में उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करना या उनके हक़ में अच्छाई की दुआ करना। आज हमारा मसाला ये हो गया है कि हमारा कोई भाई, भाई का मतलब ये नहीं कि वो दुनिया से चला गया हो, नहीं, आपका एक दोस्त है आपके साथ नहीं है, वो कहीं दूसरी जगह काम कर रहा है या कहीं दूसरी जगह पर रह रहा है, आपके आपका वो दोस्त है आपको कभी वो याद आ जाता है, या उसने उस किसी ने उसका आपके सामने तज़किरा किया, आपके पास उसने किसी चीज़ के बारे में उसके बारे में आपके पास बताया, जब आपको याद आता है या आपके पास उसका तज़किरा किया जाता है और आप उस वक्त अगर अपने उस भाई के लिए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं, क्या दुआ, कोई भी दुआ, ऐ अल्लाह उनको तू अच्छा रख, उनकी ज़िंदगियों से तू परेशानी को दूर कर दे, ऐ अल्लाह तू उन्हें तौहीद की तरफ रहनुमाई फरमा, कोई अच्छी दुआ अगर हम भलाई की दुआ उनके हक़ में करते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि ये दुआ अल्लाह तबारक व तआला बहुत जल्दी कबूल कर लेता है। गायबाना तौर पर जो इंसान अपने भाई के पीठ पीछे, सामने बहुत सारे लोग दूसरों की तारीफ़ कर देंगे, सामने बहुत सारे लोग आपकी खूबियाँ बयान कर देंगे, लेकिन असल इखलास, असल दूसरों के लिए आपके दिल के अंदर कितनी मोहब्बत है ये उसी वक्त पहचाना जाता है जब वो आपके पास मौजूद नहीं होता है और आपके सामने उसका जिक्र आता है। और अगर ऐसे वक्त में आप उनकी खूबियों का एतराफ़ करते हुए उनके लिए भलाई की दुआ करते हैं तो आपके इखलास और लिल्लाहियत को देखते हुए फरिश्ते भी आपके लिए वही दुआ करते हैं। इसीलिए प्यारे नबी ने फरमाया कि दावतुल मरए दावतुल मरई लिअखीहि बिज़हरिल ग़ैब मुस्तजाबतुन, के एक मुसलमान की दुआ अपने भाई के पीठ पीछे उनके गैबाना में उनके लिए दुआ करना, ये दुआ कबूल हो जाती है, मुस्तजाबतुन ये कबूल हो जाती है, अल्लाह फौरन इसको कबूल कर लेता है। और होता क्या है, अल्लाह तबारक व तआला एक फरिश्ते को मुकर्रर कर देता है, एक फरिश्ते को मुकर्रर कर देता है, और जब कभी वो इंसान अपने उस भाई के लिए दुआ करता है फरिश्ते उसके ऊपर आमीन कहता है और उसके साथ फरिश्ते कहता है वलक बिमिस्लिन, कि ऐ शख्स ऐ अल्लाह के बंदे जो दुआ तूने अपने भाई के लिए किया है वैसे ही अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी ज़िंदगी के अंदर भी करे।
तो यहाँ दो बातें, अगर आप अच्छी दुआ करेंगे आप अच्छी दुआ का मुस्तहिक होंगे, फरिश्ते भी आपके हक में अच्छी दुआ करेंगे, और अगर किसी के लिए बुरा चाहेंगे, बुरी दुआ करेंगे, उनके हक में बुरे अल्फाज निकालेंगे, तो यहाँ आपके लिए भी वही उसी पर फरिश्ते आमीन कहेगा और आप भी उसके मुस्तहिक हो जाएंगे। इसीलिए कहना यह है कि अल्लाह तबारक व तआला की जो नूरानी मखलूक हमारे हक में दुआए मगफिरत या दुआए रहमत करती हैं, इन दुआओं का अगर हम मुस्तहिक होना चाहते हैं तो ये सारे आमाल हमें इख्तियार करना होगा, तभी चल करके हम इनकी दुआओं का मुस्तहिक ठहरेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि बारे इलाहा हम तमाम को इस दुनिया के अंदर फरिश्तों की दुआओं का मुस्तहिक होने के लिए जो भी आमाल है, ऐ अल्लाह उन तमाम आमाल को इख्तियार करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम की ज़िंदगी के अंदर जो भी परेशानियां है, ऐ अल्लाह उन परेशानियों को हमसे दूर कर दे। ऐ अल्लाह हम में से जो कर्ज़दार है, ऐ अल्लाह उनके कर्ज को अदा करने के लिए उनके लिए रास्ते हमवार फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम की गुनाहों की मगफ़िरत फरमा, जो भी गलतियाँ हमसे जानबूझकर हो या अनजाने में हो, ऐ अल्लाह तो हमारे गुनाहों की मगफ़िरत फरमा। ऐ अल्लाह जो लोग हमसे गुजर चुके हैं, जो कब्रों में मदफून हैं, ऐ अल्लाह उनकी कब्रों को तो नूर से मुनव्वर फरमा और उन तमाम को तो जन्नतुल फिरदौस अता फरमा, उन्हें तो नारे जहन्नम से नजात फरमा। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।